हेलो गाइस, वेलकम बैक। और अभी हम गाड़ी लेकर आए हैं। एक्चुअली से सॉकर बनाया था हमने कुछ दिन पहले, पर ये फिर से लीक हो गया। देख रहे हैं फिर इसका थोड़ा ब्रेक का इशू है, तो हम आए हैं यहाँ पे बनाने। तो अभी थोड़ा बारिश कम हुआ है, इसलिए हमने सोचा कि रिपेयर करा लेते हैं। कुछ दिन पहले ही हमने रिपेयर कराया था, तो पता नहीं क्या प्रॉब्लम हो गया। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे कितना सारा मशीनरी भी रखा है भैया ने। और ये जो रोड है, ये आपका कांटा टोली बहु बाजार होते हुए नामकुम की तरफ ये रोड जाता है। और सामने में वो देखिए, वहाँ पे गाड़ी धुलता है। यहाँ पे साइकिल का दुकान भी आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे अलग अलग तरह का बाइक साइकिल वगैरह का सर्विसिंग होता है। यहाँ पर बहुत ही भीड़ भाड़ वाला एरिया है ये लोअर चुटिया के अंदर आता है। और ये जो रोड आप देख रहे हैं, जो ट्रक आ रहा है, ये सीधा नामकुम की तरफ से आ रहा है। चलिए मैं आपको रोड से दिखाता हूँ कि कैसा दिखता है। भीड़ भाड़ वाला एरिया है। इधर सकते हुए यह नामकुम की तरफ। कार और स्कूटी वार कैसे होता है। हाँ, ये जो रोड देख रहे हैं आप, ये सीधा नामकुम की तरफ जाता है। सीधा एक आप अगर जाओगे तो सीधा एक वहाँ पे मंदिर आएगा, मंदिर से लेफ़्ट लेने से कांटा टोली और सीधा नामकुम की तरफ ये रोड जाता है। और ये सीधा चुटिया की तरफ बहु बाजार। तो ये लोग दूसरे बाइक का सर्विसिंग लगे हुए हैं। देखिए कितना टाइम और लगता है। ये है इनका दुकान। तो बहुत ही भीड़ भाड़ वाले इलाके हैं ये सब। तो जस्ट मैं आपको ये इलाका दिखाना चाहता था, क्योंकि यहाँ पे अच्छा क्राउड होता है। इवनिंग में बहुत ही अच्छा लगता है यहाँ पे। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीलॉग में। थोड़ा बाइक का सर्विसिंग करवा लेते हैं।